तो जैसा कि आपको पता है कि पिछली वीडियो में हमने एक नया कबूतर पकड़ रहे थे, तो किसी तरह उसे अपनी छत पर बैठाने के बाद मैं उसे लॉफ्ट के अंदर करने की कोशिश करने लगा, पर ये भी इतना ढीठ था कि लॉफ्ट के अंदर जाने का नाम ही नहीं ले रहा था। फिर जब मैंने इसे ऐसे ही पकड़ने की कोशिश की तो ये मेरे हाथ से निकल गया। तो मैंने जल्दी से लॉफ्ट से कुछ कबूतर निकाले और इतने में ये फिर से सामने वाली छत पर आकर बैठ गया। कुछ देर वेट करने के बाद ये फिर से आकर लॉफ्ट के ऊपर बैठ गया और फिर लॉफ्ट से उड़कर इस दीवार पर, फिर दीवार से उतरकर नीचे बैठ गया। फिर धीरे धीरे सभी कबूतर लॉफ्ट के पास करके मैंने इसे पकड़ ही लिया, क्योंकि इस बार मेरे दोनों हाथ खाली थे।